हम तख्ली पर जब ग़ौर करते हैं तो बुनियादी बात जो सामने आती है वो ये है कि कायनात भी दरअसल दो रुखों पर कायम है यानी कायनात की तख्ली दो दो रुों पर हुई है एक रुख खालिक है और दूसरा रुख मखलूक है खालिक और मखलूक का तयन इस बात की तरफ इशारा करता है कि कायनाती तख्ली का फार्मूला ही ये बना कि कायनात में बैग वक़्त दो चीज़ें हो सकती हैं मसलन अगर मखलूक है तो ख़ालिक भी है और ख़ालिक अगर है तो मखलूक भी है जब बुनियादी दो रुखों पर कायम हुई तो कायना में मौजूद हर तख्लि दो रुखों से मरक्ब होगी अब जैसे मुदक्कर है मुन्स है अभी आपने ये पढ़ा के बीज भी दो रुखों से मुरक्कब है यानी दो दालों से मुरक्कब है अब बीज के दो दालें ये दो परत अगर न हो मस आप मार्श की दाल को इस तरह जमीन में डालें कि दो परत के ऊपर खिलाफ ना हो मतलब दाल धुली भी हो ये दाल अलग अलग दाल के दो परत हो, ऐसी सूरत में जब आप जमीन में उस दाल को डालेंगे तो वहाँ दाल का पौधा नहीं उगेगा अला हाजुल खयास कभी ऐसा नहीं हुआ कि बगैर बाप के औलाद पैदा हो गई हो या बगैर माँ के औलाद पैदा हो गई हो अब इस जमीन में हजरत अलैहिस्सलाम का जो पैदाइश का सिलसिला है वो मुस्मियात में है और इस सिलसिले में ये कहा जा सकता है कि अल्लाह ताला चूंकि कादर मुतलक है इसलिए अल्लाह ताला ने अपनी कुदरत का मुजाहरा करने के लिए बगैर माँ बाप के भी पैदा किए करके दिखाया बगैर माँ के भी पैदा अल्लाह किया और बगैर बाप के भी तखलीक अमल में आई लेकिन कानून अपनी जगह कानून है अब अगर हम आदम की पैदाइश सामने रखे हैं, तो आदम की पैदाइश में भी दो रुख काम कर रहे हैं मसना एक खुद अल्लाह ताला और एक आदम आदम के बाद हवा की पैदाइश मेरे बहस आती है वहाँ भी दो रुख काम कर रहे हैं यानी एक आदम और एक आदम के अंदर अम्मा हवा का परत तो आदम जो है दो रुखों से मरकब था एक खुद से आदम आदम के और दूसरा जो उसका अंदरूनी परत था वह हवा का था आदम की तोज्जो या आदम की मरकजियत या तखनी फार्मूले में गहराई पैदा हुई और आदम की जो जहनी मरकजियत है वो अपने अंदर रुख औरत अमा अब्बा के ऊपर जब पूरी तो के साथ ज़हन एक नुस्ते पर कायम हो गया तो आदम के अंदर से हवा बाहर आ गई ये नहीं है कि आदम के अंदर अगर हवा होती ही नहीं तो आदम की पैदाइश कैसे होती इसी सूरत में हजरत ईसा का जो पैदाइश का सिलसिला है उसमें भी आप देखते हैं कि अल्लाह त फरिश्ता भेजा और उस फरिश्ते ने हजरत मरियम से ये कहा कि आपके यहाँ एक मुकद्दस बेटा पैदा होगा अल्लाह का बंदा पैदा होगा हजरत मरियम ने जवाब में ये कहा कि मेरी अभी शादी नहीं हुई अभी किसी मर्द ने मुझे छुआ तक नहीं है मेरे कैसे औलाद पैदा हो सकती उस फरिश्ते ने यह कहा कि ये अल्लाह तला की तरफ से हुकुम है और बिना शुबा अल्लाह जो चाहता है वो हो जाता है तो अब जिब्रील का आना या फरिश्ते का आना ये बहुत ज्यादा गौरतलत है यानी एक तो ये कि हजरत मरियम बहुत दिनों से उस कमरे में बंद थी चिल्ले में थी हजरत जिक्र सलाम की भांजी थी या भतीजी जी थी वो, वो कई दफा ऐसा हुआ कि खाने देना भूल गए तो जब दरवाजा खोल के देखा तो वहाँ उनको खुश देखा कोई कमजोरी उनकी चेहरे पर नजर नहीं आई तो उन्होंने कहा भाई मैं तो खाना तो मैं लेना भूल गया था तो उनका नहीं ये मेरा खाने का इंतजाम था और कुदरती तौर पर महावराई तरीके पर मुझे खाना मिल रहा है और मैं खा रही हूँ कोई मुझे कमजोरी वगैरह नहीं इसका मतलब ये है कि वो चिल्ले के दौरान उनके अंदर एक मावराई जो नज़र हर आदमी में होती है वो उससे मुतासिब हो गई थी और वो नज़र उनके अंदर खुल गई थी फिर यह कि हजरत ज़िब्रिल या जो भी फरिश्ते वहाँ ज़िब्रिल का तो नाम है या फरिश्ते का नाम है जब वो आए तो जाहिर है हजरत मरियम ने उस फरिश्ते को देखा उस फरिश्ते को पहचाना और उस फरिश्ते ने ये बात भी कही कि बस मैं अल्लाह की तरफ से आया हूँ और अल्लाह जो हुक्म करता है वो हो जाता है तो इससे ये जाहिर होता है कि हजरत मरियम सलाम की जो अंदरूनी नजर थी या रूह की नजर थी वो खुल गई थी वो बेदार हो गई थी तो जो आंख मावराई खानों को देख सकती है जो जिसम मावराई खानों को खा सकता है उनसे इस्ता कर सकता है और जो आंख जगदीर को या फरिश्ते को देख सकती है जाहिर है अम्मा मरियम ने भी अपने अंदर दूसरे रुख आदम को देख लिया जिस तरह आदम ने अपने अंदर हवा का रुख देखा इसी तरह मरियम बीबी ने अपने अंदर मर्दाना रुख देख लिया आदम का रुख देख लिया जब अम्मा मरियम ने अपने अंदर मर्द का रुख मुलाहजा कर लिया जो उनके अंदर मकरू रुख था दूसरी तरफ उनके कानों में फरिश्ते की ये बात भी आई और दिमाग में उसकी गुंजार हुई कि अल्लाह ऐसा चाहता है तो मरियम का जहन जो है हर तरफ तो से हटकर अपने अंदर दूसरे मर्द रुख में मरकूज हो जैसे ही वो मर्द रुख में अम्मा मरियम का जहन मरकूज हुआ हजरत इस सलाम की पैदाइश अमल में आ गई जो बात हजरत आदम के साथ रही अम्मा हवा के सिलसिले में बिल्कुल वही कानून अम्मा मरियम के साथ हुआ इस सलाम की पैदाइश तो इससे ये कहीं साबित नहीं होता कि अगर हजरत ईसा सलाम बग़ैर बाप के पैदा हुए तो एक रुख से पैदा हो एक रुख से पैदा नहीं हुए वह कानून अपनी जगह है जिस तरह अम्मा हव्बा बगैर बाप के पैदा हो गई और वहाँ भी दो रुख जो है वो जेर बैस आ रहे हैं इसी सूरत से अजरत ईसा राय सलाम भी अम्मा मरियम से इस तरह पैदा हो गए जिस तरह अम्मा हव्बा हजरत आदम से पैदा हो गए मकसद वही है कि कायनात जितनी भी है जो भी कुछ है यहाँ उसकी बुनियाद दो रुखों पर कायम है पहला रुख अल्लाह और दूसरा रुख मखलूक अब मखलूक से मजीद जितनी भी तख्लीक अमल में आएंगी क्योंकि बेस दो रुख बन गए हैं इसलिए कोई भी चीज दो रुखों से बाहर वजूद नहीं हो सकती अभी आपने देखा कि साहब वो हलक के भी दो हिस्से हैं फेफड़े भी दो हैं, गुर्दे भी दो हैं, जिगर भी दो हैं, हाथ पैर आंख नाक कान ये सारी चीजें दो दो हैं ज़ाहिरा रुख लेकिन कानून आदम अलैहिस्सलाम से की पैदाइश का कानून और हजरत मरियम अलैहिस्सलाम से हजरत ईसा की पैदाइश का कानून हमें ये बताता है कि कोई भी चीज इस दुनिया में ही नहीं सारी कायनात में दो रुखों से अलग नहीं हो सकती तखलीक का कानून ही यह बन गया